तू बहुत नीच आदमी है भाई। नीयत से माड़े बंदों को कुत्ते नहीं पालने चाहिए, वो खुद की गांड भर ले वही बहुत है। भोसड़ी के मेरे को सीधा ही बोल देता कि सारे मोमोज अकेले अपने हलक में उतारने हैं। इतना दिमाग लगाने की क्या जरूरत थी। भोसड़ी के जो दिमाग आज तक पढ़ाई लिखाई में नहीं लगाया, वो आज भी क्यों लगा लिया गांडू।